भाई जानवरों के मजेदार कारनामे देखने के लिए तैयार हो जाओ। नंबर 1। अब यहाँ पर इस नेवले को देखो जो रोज आकर इस बत्तख के अंडे चुराता था, लेकिन आज ये बत्तख के हाथों आ जाता है तो फिर नंबर 2। अब यहाँ पर इस कबूतर को देखो जो फ्री की राइड का मजा ले रहा था, पर जैसे एरोप्लेन चालू होता है तो नंबर 3। अब यहाँ पर इस शेर को देखो जो इस सांड के बच्चे को दबोच लेता है, पर पीछे से सांड आता है और नंबर 4। अब यहाँ पर इन दोनों खरगोश को देखो जो तुम लोगों से नाराज है क्योंकि तुम लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया। कर दे भी।